Assalamu alaikum students, how are you? I hope you all are in your good health. Okay student, what about your winter vacations? I hope you enjoy it, huh? Good. Now it's time to start your study again, huh? And now you have be focused. ओके आपने अपनी स्टडी पे फोकस करना है. स्टे फोकस्ड, इंजॉय एंड फाइंड द मोटिवेशन फॉर लर्निंग. ओके सो आफ्टर वेकेशन वी आर स्टडीइंग अबाउट ट्राइंगल्स. वी नो अ ट्राइंगल हैज थ्री एंगल्स, थ्री साइड्स. वी लर्न अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्राइंगल्स एंड वी नो अ फैक्ट दैट सम ऑफ ऑल द एंगल्स of a triangle is equal to 180 degree. Am I right? Yes. All angles. What are the angles? Interior angles. जो triangle के अंदर होते हैं. Interior का मतलब क्या होता है? अंदरूनी, है ना? तो what are angles जो triangle के अंदर वाले angles होते हैं? Interior angles. Sum of interior angles of a triangle is equal to 180 degree. Okay? Ji. Now, today we are going to start our topic exterior angle of a triangle. अच्छा, interior angle तो हमें नजर आ गए. ये exterior angle कहाँ से आ गए? Exterior angle exterior angle of a triangle. ये कौन से angles हैं? जी, this is a triangle. If I extend all the three sides of a triangle outward, ये इस तरह से मैंने उनको बाहर की तरफ extend कर दिया है. Then the angles formed at this point. At this point and at this point are known as exterior angle. Okay? Interior angles क्या होते हैं? जो triangle के अंदर बनते हैं. And what are exterior angles? Exterior angles are formed outward triangle. ठीक है? ये triangle के बाहर बनते हैं. जी. अब हमें ये तो पता है कि interior angle का sum 180 होता है. Then what about exterior angle? जी, do you have any idea? What about exterior angle? How to find exterior angle of a triangle? जी, इसके लिए आपने एक फैक्ट याद रखना है. Exterior angle of a triangle. Exterior angle of a triangle is equal to the what? Will anyone tell me? Exterior angle of a triangle is equal to the sum of opposite interior angles. Okay? Sum of opposite interior angles. ये बात आपने याद रखनी. एक्सटीरियर एंगल ऑफ अ ट्राइंगल इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स. अभी मैं इसको एक्सप्लेन भी करती हूँ. आपने ये बात याद रखनी है हमेशा. एक्सटीरियर एंगल ऑफ अ ट्राइंगल इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स. ओके, एक्सटीरियर एंगल ऑफ अ ट्राइंगल इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स. अभी क्या होगा? सी, आई एम अगेन ड्रॉइंग अ ट्राइंगल. दिस इज अ ट्राइंगल. ओके, दीज आर इंटीरियर एंगल. आई एम गोइंग टू राइट नेम ए बी एंड सी. सो एक्सटीरियर एंगल इज डी. एक्सटीरियर एंगल डी इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑपोजिट इंटीरियर एंगल. अब इसके ऑपोजिट इंटीरियर एंगल कौन से हैं? ए एंड सॉरी बी एंड सी. सो
tell this E. This is equal to the sum of opposite two sides, which are B and A. So angle E is equal to angle A plus angle B. Okay? Is it clear? कि opposite angles क्या होते हैं? अब इसी exterior angle के लिए हमें एक यही fact पता है. अब इसी fact को हम use करेंगे and we'll find exterior angles of a triangle. Okay? So let's see an example. This is a triangle. This is exterior angle. And the measurement of these angles are A degree. This is 47 degree. And this is 55 degree. A, B and C. And we have to find A. First of all, tell me what are interior angles. इस ट्राइंगल में कौन कौन से इंटीरियर एंगल्स आपको नजर आ रहे हैं? जी, इंटीरियर एंगल्स आर 55 एंड 47 एंड द थर्ड वन इज मिसिंग. ऑब्वियसली हमें इसको फाइंड आउट करना आता है, वी कैन इजीली फाइंड. जी, बट इन दिस क्वेश्चन वी हैव टू फाइंड द एक्सटीरियर एंगल ए. हाउ टू फाइंड? वी रेड अ फैक्ट. अभी हमने एक फैक्ट पढ़ा, वो क्या था कि आपका जो एक्सटीरियर एंगल है विच इज ए इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स. इस एंगल ए के ऑपोजिट कौन कौन से एंगल्स हैं? ए 55 एंड 47. सो ए इज इक्वल टू 55 डिग्री प्लस 47 डिग्री सिंपली. एंड दिस इज योर आंसर. 55 प्लस 47 इज 102. So the exterior angle is 102 degree. Okay? This is our answer. Simply, just आपने इस fact को याद रखना है कि exterior angle is equal to the sum of opposite interior angles. अगर आपके पास interior angles नहीं है तो you can easily find by using the fact that the sum of all the interior angles of a triangle is equal to 180 degree. इस फैक्ट को यूज करके आप इंटीरियर एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं, देन यू कैन इजीली फाइंड एक्सटीरियर एंगल. इन दिस क्वेश्चन इंटीरियर एंगल्स आर गिवन, दैट्स व्हाई आई जस्ट यूज द फैक्ट दैट एक्सटीरियर एंगल इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑपोजिट इंटीरियर एंगल्स एंड आई फाउंड द वैल्यू ऑफ ए विच इज इक्वल टू 102 डिग्री. ओके, सी अनदर एग्जांपल. Another example is about two right triangles. इसमें दो आपके पास triangles हैं, वो इस तरह से connect हुए हैं, ठीक है? एक आपके पास ये right angle triangle है, और एक इसके बाद ये आपके पास right angle है. And these are right angles. Okay? This is point A. This is point B, C and D. एंड डी पॉइंट पे एंगल आपका है 50 डिग्री. इसके बाद सी यहां आपने फाइंड आउट करना है, और ये आपके पास है, ये दो जो पॉइंट्स हैं वो आपके हैं. दिस इज बी डिग्री एंड यू हैव टू फाइंड दिस. ओके, सॉरी, ये एंगल भी गिवन है 35 डिग्री. जी, अब क्या करेंगे? आपके पास दो राइट एंगल ट्राइंगल्स कनेक्ट हुई हुई हैं एंड यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ बी एंड सी. इसमें आपको एक्सटीरियर एंगल्स नजर आ रहे हैं कोई? नो. सो कौन सा फैक्ट यूज होगा? विच फैक्ट विल बी यूज्ड? सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज इक्वल टू 180 डिग्री, ठीक है? तो अब इसमें देखिए दो फैक्ट्स आपके पास हैं, सॉरी दो ट्राइंगल्स आपके पास हैं. एक ट्राइंगल है ये, दिस इज ए पॉइंट, बी पॉइंट एंड दिस इज सी. यहां आपके पास 35 है, ये सी और ये राइट एंगल. एक और ट्राइंगल जो आपके पास है
might be. Can you find? Yes. अब मैंने दोनों ट्राइंगल्स अलग अलग भी ड्रॉ करती हैं.